भाई क्या डिमांड कर रहे हो इनकी? 19,000 के हिसाब से फाइनल आपके सामने मेरे भाई 19,000 के हिसाब से आपको डिमांड मिल रही है मेरे भाई। मालिक से रेट पूछ के आपको आगे आपको बता रहा हूँ। ये डेरा गाजी खां की मंडी के ओरिजिनल रेट हैं या फेक हैं? ये ओरिजिनल रेट मिल रहे हैं ना? 19,000 भेड़ अलहमदिल्ला आपको दिखा रहा हूँ। लाखे में अलहमदिल्ला भेड़ आ रही है। बाकी इसका हुस्न आप इनकी खूबसूरती मेरे भी आपने चेक करनी होगी। आज डेरा गाजी खां की मंडी बिल्कुल लो मेरे भी जा रही है क्योंकि जानवर ज़्यादा है और लेने वाला कोई भी नहीं है, कस्टमर नहीं है। उसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई आपको फ़ायदा मिल रहा है। अभी आप आए ख़रीदारी करने के लिए। आखिरी देने वाली बात करो 20,000 के हिसाब से। गब्बाना खा लिया है? कितने टाइम की गब्बाना है? 20,000 के हिसाब से मेरे भी आपको भेड़े मिलने लगे। ये देखें रेट अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुनासिब है। ये मंडी के ओरिजिनल रेट है या फेक है? 2 नंबर है। नहीं, ये मंडी के ओरिजिनल रेट है ना? ओरिजिनल रेट मेरे भी आपके सामने भाइयों से पूछ के मालिक से पूछ के आगे आपको। आज मेरे दोस्त, आज मैं डेरा गाजी खां की मंडी पे मेरे भी भेड़ों वाली मंडी पे मौजूद हूँ। आज मैं 18 तारीख का जो आपको फ्रेश वीडियो मेरे भी आपको वीडियो बना के दिखा रहा हूँ। आज डेरा गाजी खां भेड़ों वाली मंडी पे जो पहुँचे ना, आज भेड़ों के रेट कंफर्म करते हैं। आज डेरा गाजी खां की मंडी में क्या रेट है भेड़ों के, पूरी मालूमात आपको, पूरी डिटेल इंशाल्लाह मेरे भाई आपको तफसील एक बात इंशाल्लाह मेरे भाई आपको बताऊंगा। सिर्फ आपने वीडियो आपने मुकम्मल आपने कंप्लीट आपने देखनी होगी। आज मालिक से जो मालिक है ना इन भेड़ों के, आप आज उनसे रेट पूछेंगे आज मंडी की क्या सूरत हाल है। मंडी पहले से ज़्यादा महंगी जा रही है या सस्ती जा रही है, जो रेट वगैरह क्या है इनके, बाकी पूरी डिटेल इंशाल्लाह मेरे भाई इनके इन भाई लोगों से ना पूछ के इंशाल्लाह मेरे भाई डिटेल पूछ के आगे आपको कंफर्म करूंगा। मेरे भाई एक बात लाटे के भी आपको दिखाऊंगा, एक दो करके भी आपको दिखाऊंगा। उसका मकसद क्या होता है मेरे भाई, उसमें आपको फ़ायदा होता है। एक तो लाटे में मेरे भाई ये होता है रेट मुनासिब मिल जाता है, 1-2 का रेट थोड़ा ऊपर मिल जाता है। बाकी मालूमात लेते हैं इन भाइयों से और इनकी क्या मालूमात देते हैं और भेड़ों की मंडी महंगी जा रही है सस्ती जा रही है ना, एक बात इंशाल्लाह पूछ के आपको बताएंगे। अगर मेरे भाई मेरे पर आप इतबार भरोसा करते हैं, आप गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, भेड़ों में गोट फार्मिंग में मेरे भाई आपको पता है ज़्यादा बहुत ही फ़ायदा है क्योंकि ये हार्ट होती हैं, सर्दी गर्मी भूख प्यास सबको बर्दाश्त करते हैं। नए बंदे के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट यही है भेड़ों की फार्मिंग। बाकी मेरे पास रहना चाहते हैं मेरे भाई, मैं आपसे 200 रुपये फ़ी जमा का इनाम लूँगा, उसमें मेरी जिम्मेवारी भी होगी इंशाल्लाह। आपकी सोच से आपको ज़्यादा इंशाल्लाह मेरे भाई मुनासिब करा के दूँगा। बाकी भेड़ों की मालूमात रहते हैं भाइयों से, उनकी क्या डिटेल है, इनकी क्या मालूमात। आपको मंडी का आपको विजिट कराने लगा हूँ मेरे भाई, आपने सिर्फ वीडियो मुकम्मल देखनी होगी। आज मंडी की आपको रूटीन बताता हूँ। आज माशाल्लाह मेरा बहुत दिल खुश हुआ जब मैं डेरा गाजी खां की भेड़ों वाली मंडी पे जैसे इंटर हुआ ना, जो आज मैंने नस्लें देखी है ना मेरे भाई, पहली बार अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको नस्लें ऐसी दिखा रहा हूँ। नस्लें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी वाली अल्हम्दुलिल्लाह आपको नस्लें दिखा रहा हूँ। काफ़ी दोस्त कह रहे भी थे ना यूसुफ भाई आप ना मैं कोई अच्छी नस्लें हमें दिखाए। आज मेरे भाई मैं ना आपको अल्हम्दुलिल्लाह वैसे भी हमेशा आपको अच्छी नस्लें दिखाता हूँ। आज मज़ीद मैं आपको कोशिश की है आपको अच्छी अल्हम्दुलिल्लाह आपको नस्लें आपको दिखा दिया है। और वीडियो मेरे भाई मुकम्मल देखनी होगी। मैं आपको इनके पहले सबसे पहले आपको नकोड़े आपको इनके दिखाता हूँ। आप नकोड़े मेरे भाई आपने चेक करने होंगे। इनके भेड़ों के बात छोटे बड़े की नहीं होती भाई, हम बात नस्ल क्वालिटी के होते हैं। आप इनके नकोड़े देखें, ये चीज़ होती है मेरे भाई प्योर की पहचान। मेरे भाई प्योर कक्की में आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। आप चीज़ें रखें ऐसी रखें, आपको पता है मेरे भाई गोट फार्मिंग में आपको बहुत फ़ायदा मिल सकता है मेरे भाई। आप जिन्हें इलाके में आ रही है और देख के दिखाने का मकसद क्या होता है मेरे भाई, आपके लिए फ़ायदे के लिए वीडियो बनाते हैं मेरे आपको। और कंफर्म होना चाहिए मेरी, हमें इसी तरह की भेड़ें रखनी चाहिए क्योंकि हम आपको वीडियो बना के दिखाते हैं, आगे आपको शार करते हैं मेरे भाई। आप इसी तरह की भेड़ें रखें इंशाल्लाह, इसमें आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आप इनके हुस्न के आप इनकी खूबसूरती मेरे भी आपने चेक करनी होगी। बात छोटी बड़ी की नहीं होती भाई, बात नस्ल क्वालिटी की होती है। क्वालिटी वाले अल्हम्दुलिल्लाह मैं हमेशा आपको जानवर आपको सस्ते रेट में अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखाता हूँ। ये चीज़ मेरे भी देखें, चीज़ें रखें आप ऐसी रखें अल्हम्दुलिल्लाह। 10 की जगह पे 5 रखें, 50 की जगह पे 20 जानवर रखें, लेकिन चीज़ें क्वालिटी वाले रखेंगे आपको फ़ायदा होगा। अगर एक गोट फार्मिंग करना चाहते हैं जहाँ मुंद्रे के हमेशा आप हर साल सीज़न लगाना चाहते हैं ना, आप भेड़ें रखें अपने पास होके आपके बच्चे देंगे ना मेरे भाई, अपनी ब्रीडिंग करवाएं। अपनी ब्रीडिंग में आपको पता है बहुत इजाफा है, बहुत ही फ़ायदा है मेरे भाई। बाकी इनसे पूछते हैं और भाई से इनकी क्या डिमांड करते हैं और उम्र क्या है इनकी, मुँह से क्या है, गब्बा ने खा लें, एक के बात इंशाल्लाह तफसीलें पूछ के ना इंशाल्लाह आपको बताते रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
भाईजान सबसे पहले अपना तारुफ कराएं, ये बताएं मंडी कहाँ की लगी हुई है? मंडी है ना हनीफ बलोच है। अच्छा, ये डेरा गाजी खां की मंडी है। और डेरा गाजी खां में आज मंडी की क्या सूरत हाल है? सूरत हाल बाजार व्यापारी रेट कम है था। व्यापारी नहीं है, उसकी वजह क्या है? व्यापारी क्यों कम है? क्या वजह है? व्यापारी नहीं। सबसे सस्ते लो मंडी कौन सी है, वो कब लगती है? डेरे वाली मंडी भी है, जुमेरात भी है, कोटपुटाई है, चोटी भी है। तकरीबन दूसरी मंडी से कितना सस्ती हैं ये? 6000, 7000, 8000। अच्छा, मुनासिब है। और ये देखिए मेरे भाई, डेरा गाजी खां के आसपास जो भी मंडियाँ लगती है ना, उनका इसने भाई ने नाम बता दिया। ये मंडियाँ बहुत मुनासिब, 8 तो 10,000 ये मंडियाँ सस्ती हैं दूसरी मंडियों से। और ये नहीं भाई, अच्छा ये बताएं भेड़ें गब्बा ने खा ली हैं? और ये कितने सूबे में है? पहला दूसरा सूबा। मुँह से क्या है? भाई क्या डिमांड कर रहे हो इनकी? 19,000 के हिसाब से फाइनल आपके सामने मेरे भाई 19,000 के हिसाब से आपको डिमांड मिल रही है मेरे भाई। मालिक से रेट पूछ के आपको आगे आपको बता रहा हूँ। ये डेरा गाजी खां की मंडी के ओरिजिनल रेट हैं या फेक हैं? ये ओरिजिनल रेट मिल रहे हैं ना? 19,000 के साथ पक्की बात है। अगर जो दोस्त मेरा ऑनलाइन लेना चाहते तो दे देंगे? पैसे पहले मेरे भाई पेमेंट पहले लेंगे आपसे, लेकिन कार्गो लेना चाहते कार्गो भी मिलेगी। ज़्यादा बेहतर यही है खुद आके ना देखभाल के चीज़ आप लेके जाएं। और ये मेरे भाई आप भेड़ चेक करें मेरे भाई, मैं ना आपको लाखे भेड़ अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। लाखे में अल्हम्दुलिल्लाह भेड़ आ रही है। बाकी इसका हुस्न आप इनकी खूबसूरती मेरे भी आपने चेक करनी होगी। आज डेरा गाजी खां की मंडी बिल्कुल लो मेरे भाई जा रही है, क्योंकि जानवर ज़्यादा है और लेने वाला कोई भी नहीं है, कस्टमर नहीं है। उसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई आपको फ़ायदा मिल रहा है। अभी आप आए ख़रीदारी करने के लिए, लेकिन वैसे भी अल्हम्दुलिल्लाह हमें और दूसरे व्यापारियों से हमें 4-5 हज़ार सस्ता मिला। उसकी वजह क्या है? क्योंकि ज़्यादा जानवर ख़रीदारी करवाते हैं, हम सेल करवाते हैं, उनकी वजह से हमें जानवर ज़्यादा मुनासिब रेट में मिल जाता है। बाकी ज़िम्मेवारी और गारंटी के साथ मेरे भाई आप गोट फार्मिंग करें, इंशाल्लाह आपको गोट फार्मिंग अभी आपको मुनासिब पैसे में आप गोट फार्मिंग कर दें। बाकी नंबर 1 पे आपको भेड़ आपको दिखा रहा हूँ। बाकी आपको और भी भेड़, आपको नकोड़े भी आप उनका भी चेक करवा दो। आप इनका भी नकोड़ा मेरे भी आपने चेक करना होगा। ये चीज़ मेरे भी चेक करना। नस्लें की बात होती है मेरे भी, आप नस्लें लेनी है हमसे रब्ता करके इंशाल्लाह मुनासिब रेट में इंशाल्लाह आपने नस्ल ले सकते हैं। बाकी इस भाई से डिटेल लेते हैं, इनकी क्या डिटेल मेरे भी मालूमात देते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान भेड़ों की क्या डिमांड कर रहे हैं? फाइनल कितने के देंगे? आखिरी देने वाली बात करो। 20,000 के हिसाब से। गब्बा ने खा लिया है? कितने टाइम की गब्बा है? 20,000 के हिसाब से मेरे भी आपको भेड़े मिलने लगे। ये देखें रेट अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुनासिब है। ये मंडी के ओरिजिनल रेट हैं, ये फेक हैं, 2 नंबर है। नहीं, ये मंडी के ओरिजिनल रेट है ना। ओरिजिनल रेट मेरे भी आपके सामने भाइयों से पूछ के मालिक से पूछ के आगे आपको रेट शेयर करने लगा हूँ। ये भी माशाल्लाह आपको हैवी भेड़ है कि आपको दिखा रहा हूँ, और कक्के भेड़ माशाल्लाह आपको भेड़ आपको दिखा रहा हूँ। इसका भी रेट पूछते हैं लाटे के हिसाब से, तो आपको रेट का कंफर्म हो गया होगा। बाकी इस अकेले का क्या रेट कर रहे हैं, बाकी पूरी मालूमात है इंशाल्लाह मैं आपको बताता हूँ। चलो क्या डिमांड कर रहे हो? 35,000 फाइनल कितने के देंगे? कितने? 28,000। उम्र क्या है इनकी? मुँह से 4 दांत गब्बा ने खा लिए हैं? 2 महीने। कितने सूए में है? दूसरा सूए में मेरे भाई आपके सामने मुँह से 4 दांत है ना। मुँह से 4 दांत और 28,000 की डिमांड कर रहे हैं मेरे भाई। ये भी काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह मुनासिब रेट में मिल जाएगी। बाकी ये चीज़ भी मेरे भाई आपने चेक करनी होगी। ये भी भेड़ माशाल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। नस्लें मेरे भी आपने खुद चेक करनी होगी। ये भी लाखे में आ रहे हैं। इनके नकोड़े मेरे भी आपने चेक करने होंगे। ये चीज़ होती है मेरे भाई नकोड़े, आप इनका हुस्न आपने चेक करना होगा। तो इनकी क्या डिमांड कर रहे हो? हाँ जी, हाँ 27,000 की फाइनल है। कमी पेशी हो जाएगी मेरे भाई, आप पाएंगे इंशाल्लाह काफ़ी कमी पेशी हो जाएगी। आपके सामने 19,000 20,000 आपको ये रेट आपको मिलने वाले हैं। आप बच्चों वाली भेड़ें लेना चाहते हैं ना, बच्चों वाली ये देखें काफ़ी बच्चे भी माशाल्लाह यहाँ पे आए हुए हैं। बच्चों वाली भेड़ें आपको मिल जाएगी। अगर बच्चों वाली भेड़ें लेना चाहते हैं, बच्चों वाली भेड़ें भी मैं आपको मेरे भाई आपको बेशुमार आपको यहाँ से इंशाल्लाह मिल जाएंगी। रब्ता करें इंशाल्लाह 19,000 20,000 25,000 30 35,000 तक आपको अच्छी भेड़ें अल्हम्दुलिल्लाह आपको मिलेंगी। बाकी इनका भी रेट पूछते हैं, ये लाट भी खड़ी है और इनका भी रेट पूछते हैं इनका, और भाइयों से क्या डिमांड करते हैं मेरे भाई पूरी मालूमात आपको मिलेगी। भाई क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? फाइनल कितने के देंगे?
20-20 हज़ार इनके भी मालिक डिमांड कर रहे हैं मेरे भैया। अगर गोश्त के हिसाब से लगाए ना फिर भी इनका ज़्यादा रेट बनता है। इसमें मज़ीद भी काफ़ी कमी पेशी इंशाल्लाह हो जाएगी मेरे भाई। बाकी ये भी माशाल्लाह आपको भेड़ें आपको दिखा रहा हूँ, काफ़ी यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह मुनासिब रेट में अल्हम्दुलिल्लाह भेड़ें आई हुई हैं माशाल्लाह। क्वालिटी वाले भेड़ें और नस्ली भेड़ें माशाल्लाह आई हुई हैं। यही चाहता हूँ मेरे भाई आप अभी से ख़रीदारी करें, अभी इंशाल्लाह आपको रेट वगैरह भी आपको मुनासिब मिलेगा। बाकी लाटे मेरे भी मैंने आपको दिखा दिया, लाटे का भी मैंने आपको रेट आपको बता दिया, आपको 1 के 2 का भी रेट आपको बता दिया। ये डेरा गाजी खां के ओरिजिनल रेट है, ये मंडी के रेट है मेरे भाई। बाकी उम्मीद है मेरे भाई आपने मुझे जल्द कॉल करनी होगी। बाकी आप हमें देखिए इजाज़त, बाकी नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह अपने भाइयों को दोस्तों को वीडियो में बहुत ही जल्द इंशाल्लाह मिलेंगे।